morning everyone. I hope you all are doing well at your home. This is a maths class. So, we are doing subtraction in this class, student subtraction chapter number 2. Yesterday we did some word problem of number bond and today we will discuss one question of that. After that we will start a new topic. So, this is the example of number bone and yesterday I told you that who forms number bone. Ke number bone ko basically form kon karta, right? Whole number and two parts of whole. So this is one example, students. I had 84 balloons. Mere paas 84 balloons the. You all have to very careful about the statement. Aapko statement ke liye bahut hi careful hona padega, theek hai? Jaise jaise statement bol rahi, according to the statement you have to solve the question. I had 84 balloons. It means total number of balloons. I had 84 ke mere paas total number of balloons hai, wo kitne hai? 84 hai. Out of which, jisme se 34 are blue, jisme se jo 34 hai wo blue hai. It means first part of 84 is 38, which is blue. Iska matlab 84 balloons mein se 38 balloons blue hai. How many of balloons are yellow? If 38 balloons out of 84 are blue, so how many balloons are yellow? It means we have to find out the number of balloons which are yellow. Hame wo number of balloons nikalne hai jo ki yellow hai. To wo hum kaise nikal sakte hai? By the subtraction of one part from the whole, right? So now we will make two columns, tens and ones. Now 84 minus 38. 84 में से 38 को minus करेंगे, then we will get the second part of 84. So 84, 4 is smaller number. 38, 3 and 8. Now we will subtract this. Now 4 is smaller number, 8 is bigger number. So we will take one carry from tens. Tens में से हम one carry लेंगे. So, अगर हमने टेंस में से वन यहाँ कैरी लिया, now I have no space, तो मैं यहाँ छोटे से सर्कल बना लेती हूँ, only for the understanding. So, 8 में से अगर मैं यहाँ वन कैरी लेती हूँ, 8 में से अगर हमने यहाँ वन कैरी लिया, so 7, 10 is left here. Now, a 1 हमने कैरी ले लिया, now we will write 4 here. So, now this is new number. So, 14 minus 8 and 7 minus 3. So, 14 minus 8 is what? Make 14 ones. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Subtract 8 ones. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So after the subtraction of 8 ones from 14 ones, how many ones are left? 1, 2, 3, 4, 5, 6, only 6 ones are left. Now come to tens column. 7 minus 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Subtract 3 from 7. 1, 2, 3. So, how many tens are left? 4. So, we can write here 4. It means 46 balloons are yellow. Ki jo 46 balloons hain, wo kya hain? Yellow hain. So, we can write here that 46 balloons are yellow. I had 84 balloons in total. Out of 84, 38 were blue and 46 were yellow. If we will add 38 and 46, kya aega? 84. It means we can say that 38 and 46 are the parts of this whole. This is whole and they both are parts. Right? I don't think so that any doubt you have till here, students. अब मुझे लगता नहीं यहाँ तक किसी को भी कोई doubt है. We have done many questions of number bone and story sums too. We have done the previous topic, that was number bone, some story sums of number bone. Now look at a new topic and the topic is estimation. E-S-T-I-M-A-T-I-O-N, that is estimation. So estimation also we have done in addition, right? But today we will do estimation in subtraction. So
Let's read this meaning of estimation. Rounding off means making a number simpler. Basically, what is the meaning of rounding off? कि किसी भी नंबर को इजी फॉर्म में लाना, बट कीपिंग इट्स वैल्यू क्लोज टू एक्चुअल. जो उसकी वैल्यू है उसको किसके पास रखना है, जो उसकी एक्चुअल वैल्यू है. द रिजल्ट मे नॉट बी एक्यूरेट. समटाइम्स क्या होगा, जो रिजल्ट होगा दैट मे नॉट बी एक्यूरेट बट इजियर टू यूज. लेकिन उसको यूज करना बहुत इजी होगा. जस्ट लाइक आई विल गिव यू एन एग्जाम्पल. इफ आई विल से दैट I have 69 rupees. मेरे पास 69 rupees है. And someone will ask to me that how many rupees you have. So what I will say? मैं क्या बोलूंगी? I will say I have around 70 rupees. Exact तो नहीं बताऊंगी. If I will have 67, अगर मेरे पास 67 rupees होंगे. And someone will ask to me that Neha how many rupees you have. So what I will say? I have around 70 rupees. ऐसे तो बताते हैं हम. राइट अगर हमारे पास थोड़े से एक्स्ट्रा पैसे हैं 60 से, तो हम ऐसे तो बताएंगे कि आई हैव अराउंड 70 रुपीज. या एग्जैक्ट मैं अमाउंट बताऊंगी दैट आई हैव 67 रुपीज. नो, आई विल से दैट आई हैव अराउंड 70 रुपीज. ऐसे तो बताएंगे ना. राइट, इफ आई विल से दैट आई हैव 9 टॉफीज. अगर मेरे पास 9 टॉफीज है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. And your mother is asking that how many toffees you have? What you will say? I have around 10 toffees. के मेरे पास around 10 toffees हैं. Exact आपको नहीं पता that how many you have. ठीक है? Sometimes आपको नहीं पता, तो आप क्या कहोगे? I have around 10 toffees. और अगर आपको exact भी पता है तो आप 9 ना बता के क्या बोलोगे? मेरे पास around 10 toffees हैं. ऐसे तो बताते हैं हम, हमेशा एक extra बताते हैं. Right? That is estimation, जिसमें कि हम जो value है उसकी actual value को उसके पास लेकर जाते हैं, value को actual value के close लेकर जाते हैं. But sometimes that may not be accurate, लेकिन वो कई बार accurate नहीं होती. Right? Now we will learn that how can we convert, how can we estimate these numbers. हम इन नंबर्स को कैसे एस्टिमेट कर सकते हैं, हाउ कैन वी राउंड ऑफ दीज नंबर, हम इनको राउंड ऑफ कैसे कर सकते हैं. आई हैव 4 नंबर्स, 36, 78, 22, 52. सो विल स्टार्ट फ्रॉम फर्स्ट नंबर दैट इज 36. 36 को हाउ कैन वी राउंडिंग ऑफ. स्टूडेंट्स यू हैव टू लुक केयरफुली एट द ब्लैक बोर्ड. देखिए ध्यान से समझिएगा, दिस इज वंस एंड दिस इज tens, right? This is ones, this is tens. What do you mean by six ones? Six ones का मतलब क्या है कि one को six time लिखा है, right? What do you mean by three tens? के three को 10 times लिखा है, right? Three को 10 times लिखेंगे तो कितना बनेगा? 30 बनेगा. थ्री को 10 टाइम्स लिखेंगे तो 30 बनेगा. 3 टेन 30 होता है. इसका मतलब अगर मैं इसको टेंस की प्लेस पे लिखूं तो ये क्या होगा? 30 होगा. वंस की प्लेस पे 6 को रखूं तो 6 होगा, और इन दोनों को ऐड करूं तो इट विल बी 36. समझने की कोशिश करिएगा व्हाट आई एम ट्राइंग टू मेक यू अंडरस्टैंड. मैं आपको क्या समझाना चाह रही हूँ समझने की कोशिश करिएगा. सिक्स वंस, इसका मतलब, सिक्स वंस का मतलब है कि वन को 6 टाइम्स लिखा. थ्री टेंस का मतलब है 30. 30 plus 6 is 36. How can we rounding off this number? ध्यान से देखिएगा, अगर आपकी वंस डिजिट, अगर आपकी वंस डिजिट जो है वो 5 या 5 से ज्यादा है, अगर वंस पे, अगर वंस की डिजिट पे 5 या 5 से ज्यादा कोई भी नंबर आता है, अगर वंस पे 5 या 5 से ज्यादा कोई भी नंबर आता है, सो स्टूडेंट्स जो आपकी टेंस वाली वैल्यू है उसमें वन ऐड हो जाएगा. ध्यान से समझिएगा मैं क्या समझाने की कोशिश कर रही हूँ. जैसे मैंने बोला वंस हमारा क्या है? 6. 6 क्या है? 5 से ज्यादा है. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. अगर 5 से ज्यादा की वैल्यू आती है, इसको छोड़ दो, 5 या 5 से ज्यादा कोई भी नंबर आता है तो क्या होगा? वंस 5 से ज्यादा है, जो 3 आपका है उसमें 1 ऐड कर दो. मतलब जो टेंस है उसकी नेक्स्ट वैल्यू क्या होगी? 3 से आगे क्या आता है? 4. इसका मतलब 36 किसके अराउंड है? हमारा 40 के अराउंड है. यही बोल सकते हैं ना. तब देखिए
अब अगर मैंने यहाँ लिखा 30 और 40 और बीच में मैंने लिखा 36, तो देखिए 36 किसके पास है, 30 के पास है, 40 के पास है। अगर मैं 36 में 4 ऐड करूंगी देन इट विल बी 40। अगर मैं 30 में 6 ऐड करूंगी, अगर मैं 36 में से 6 माइनस करूंगी देन इट विल बी 30। इसका मतलब 40 उसके ज्यादा पास है, राइट? और हमें तो पास वाली वैल्यू चाहिए। सो स्टूडेंट ध्यान से समझिए व्हाट आई एम ट्राइंग टू मेक यू अंडरस्टैंड। ये बाद में लिखेंगे, दोबारा मैं आपको समझा रही हूँ क्या हुआ है। वंस अगर आपकी वंस डिजिट 6, 5 या 5 से ज्यादा है, आपकी वंस डिजिट 5 या 5 से ज्यादा है, तो आपको क्या करना है, जो आपकी टेंस डिजिट है उसका एक नंबर आपने बढ़ा देना है, राइट? अब देखिए 6 क्या है, 5 से ज्यादा है, तो यहाँ क्या है 3 की जगह क्या आ जाएगा 4, क्योंकि हमने एक वैल्यू बढ़ानी है। और यहाँ क्या आ जाएगा आपका 0 आ जाएगा, 6 का कोई भी काम नहीं है। तो किसके अराउंड आ गया, 40 के अराउंड आ गया। मैं आपको दोबारा समझा रही हूँ, अगर आपकी वंस डिजिट इन राउंडिंग ऑफ आई एम सेइंग राइट, अगर आपकी वंस डिजिट 5 या 5 से ज्यादा है तो आपको क्या करना है, जो आपकी टेंस डिजिट है उसमें 1 ऐड हो जाएगा, 3 है तो 4 हो गया, 5 होता तो 6 हो जाता, 7 होता तो 8 हो जाता, 8 होता तो 9 हो जाता, राइट? वो क्या हो गया 4। यहाँ पर हमेशा क्या आएगा, वंस में हमेशा क्या आ जाएगा 0। तो ये किसके राउंड ऑफ हो गया, ये किसके आसपास हो गया, 36 किस पे, किसके आसपास हो गया 40 के। सो वी कैन से दैट कि 36 इज राउंडिंग ऑफ टू 40। इफ आई विल से दैट आई हैव 36 रुपीज और मैं आपसे पूछूं कि हाउ मेनी रुपीज यू हैव, सो व्हाट यू विल से, आई हैव अराउंड 40 रुपीज। एग्जैक्ट अमाउंट तो आप ही बताओगे ना, आप क्या बोलोगे, आई हैव अराउंड 40 रुपीज। सो स्टूडेंट्स दिस इज अ वे दैट हाउ कैन वी राउंडिंग ऑफ द नंबर, हम कैसे नंबर्स को राउंडिंग ऑफ कर सकते हैं। और अगर इसी की जगह 32 होता, अगर इसी की जगह 32 होता, दिस इज वंस एंड दिस इज टेंस, 5 से कम है, अगर वैल्यू 5 से कम है, 1 2 3 4 तक है, 0 1 2 3 4 तक है, 0 1 2 3 4 तक अगर वैल्यू है, देखिए 5 से कम 0 1 2 3 अगर वैल्यू है तो आपको क्या करना है, जो आगे वाली वैल्यू है वो एज इट इज वैल्यू रहेगी, जो टेंस वाली वैल्यू है उसको कोई भी चेंज नहीं करेगा, वो एज इट इज रहेगी और 2 की जगह क्या आ जाएगा 0 आ जाएगा, क्योंकि जो 32 है वो किसके नियर बाय, 32 इज नियर बाय 30। अगर मैं इसको 40 लिखती तो वो तो फार अवे हो जाता, सो 32 इज नियर बाय 30। सो वी कैन से दैट 32 इज राउंडिंग ऑफ टू 30 के, 32 को हम 30 से राउंड ऑफ कर सकते हैं। अगेन आई एम टेलिंग यू स्टूडेंट्स, अगर 5 या 5 से ज्यादा नंबर है तो जो आपकी टेंस की वैल्यू है वो बढ़ जाएगी और वंस में क्या आ जाएगा 0 आ जाएगा। और अगर आपकी 0 से 4 तक वैल्यू है सो वंस में आपका 0 तो रहना ही है, राइट? और टेंस आपकी एज इट इज वैल्यू हो जाएगी, देयर विल बी नो चेंज, राइट? नाउ अगेन वी विल टेक वन एग्जांपल, इट्स लाइक वी हैव 52, दिस इज वंस एंड दिस इज टेंस, एंड नाउ वी आर गोइंग टू राउंड ऑफ दिस, हम इसको राउंड ऑफ करने जा रहे हैं। सो 52 इज वैल्यू स्मॉलर देन 5, 2 वो वैल्यू जो 5 से छोटी है, तो अगर 5 से छोटी है तो क्या होगा 0, राइट? और 5 एज इट इज, देयर इज नो नीड टू चेंज 5, 5 को चेंज करने की नीड ही नहीं है क्योंकि जो 2 थी वो 5 से छोटी वैल्यू थी। और अगर मैं यहाँ लिखू, इफ आई विल राइट है 55, 5 और मोर देन 5, 5 या मोर देन 5 से ज्यादा कोई वैल्यू होगी तो क्या होगा, दिस इज टेंस एंड दिस इज वन, यहाँ तो 0 आना ही है, यहाँ पे 1 ऐड हो जाएगा, 5 के बाद क्या आता है 6, इट मीन्स 55 इज राउंडिंग ऑफ टू 60। जो 55 उसको राउंड ऑफ करके क्या लिख दिया हमने, 60 लिख दिया। अगेन आई हैव एग्जांपल्स फॉर यू, 88 एंड 73, दिस इज वंस एंड दिस इज टेंस। सो 88, स्टूडेंट्स फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू सी वंस डिजिट, वंस क्या है 5 से ज्यादा है, इट मीन्स टेंस में हमें 1 ऐड करना पड़ेगा, राइट? ये क्या है 8 है, तो इससे नेक्स्ट नंबर क्या होगा 9 होगा, यहाँ 0 लिख दीजिए, हो गया राउंड ऑफ। वी कैन से दैट 88 इज राउंडिंग ऑफ टू 90 के, 88 जो है उसको 90 में हमें राउंडिंग ऑफ कर दिया। सेम 73, दिस इज वंस एंड दिस इज टेंस। 3 क्या है 5 से कम है, तो 5 से कम है तो देर इज नो नीड टू एड एनीथिंग इन टेंस,
10 से कुछ ऐड करने की नीड ही नहीं है. 7 एज इट इज, 0 एज इट इज, क्या हो गया 70 हो गया. सो वी कैन से दैट 73 इज राउंडिंग ऑफ टू 70. इफ आई विल राइट हियर 22, दिस इज वंस एंड दिस इज टेंस. ओनली यू हैव टू सी वंस डिजिट फर्स्ट. इन वंस डिजिट देयर इज 2, इट मींस 2 इज लेस देन 5. देयर इज नो नीड टू एड एनीथिंग इन टू टेंस. सो वी विल राइट एज इट इज 2 एंड 0. इट मींस वी कैन से दैट 22 इज राउंडिंग ऑफ टू 20. कि जो 22 है उसको राउंड ऑफ कर दिया हमने 20 में. नाउ टू मोर एग्जाम्पल्स वी विल डू, आफ्टर दैट विल बाइंड अप दिस टॉपिक. 77 एंड 82, दिस इज वंस, दिस इज टेंस, दिस इज वंस, दिस इज टेंस. सो लुक एट द वंस फर्स्ट. 7 इज बिगर देन 5, सो वी विल राइट हियर 0 एंड वी विल एड 1 इनटू 7. 7 में 1 ऐड करेंगे क्या हो गया 8. 7 के बाद क्या आता है, व्हाट कम्स आफ्टर 7, 8, तो इट विल बी 80. सो 77 इज राउंडिंग ऑफ टू 8. इट इज वेरी इजी. नाउ कम टू 82. सो 2 इज स्मॉलर देन 5. इट मींस देयर इज नो नीड टू एड एनीथिंग इन टू 8, एज इट इज 8 आ गया, एज इट इज यहाँ पे 0 आ गया. वी कैन से दैट 82 इज राउंडिंग ऑफ टू 80. सो टुडे वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द एस्टिमेशन स्टूडेंट्स, राउंडिंग ऑफ. आई थिंक यू ऑल हैव अंडरस्टूड दिस टॉपिक. सो दैट्स इट फॉर टुडे. सी यू इन द नेक्स्ट क्लास.